आपको कफ से राहत कैसे मिल सकती है? बहुत ही आसान तरीके से। यहाँ पर हम 1 कप दूध लेंगे और यहाँ मैं 2 खजूर काट कर डाल देती हूँ। इसे हमें अच्छे से 5 से 10 मिनट के लिए उबालना है और फिर इसे मैं थोड़ी 10 मिनट के लिए बंद करके रख दूँगी। अब आपने गैस बंद कर देनी है और 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है ताकि खजूर का और दूध का एक अच्छा सा इफेक्ट आ जाए। आप चाहें तो इसमें थोड़ी हल्दी भी डाल सकते हैं और फिर इसके बाद आप खजूर को भी खा लीजिए और दूध भी पी लीजिए। आप देखेंगे इससे बहुत एनर्जी मिलेगी और कफ से तुरंत राहत मिलेगी। है ना मस्त? थैंक यू।